Hello friends, today we are solving KBBPI 2019 stage first, biology part first. My name is Dr. Amit Upadhyay, zoology faculty from CLC. The first question is, which of the following immune processes is most effectively controlled by antihistamines? As we know, when some antigen enter in our body, that our body to protect them release some chemical substances that is called histamine. And this is released by basically mast cell and basophils. And to protect the body from these poisonous substances, our body antibody system is activated. I mean, immune system is activated. And that activated process, immunoglobulin E, as we know, they are the most sensitive for the allergic reaction. This IgE is released to decrease the response and symptoms of the histamines. And that is IgE's mediated exaggerated immune response is the correct answer, because anti-allergic effect is produced by IgE. The answer is second. Next question, please. Which of the following phyla is a pseudocoelomate? As we know, there are three kind of coelom organisms are acoelomate, pseudocoelomate and coelomate. As we know, cnidaria is acoelomate, nematoda is coelomate, and mollusca and chordata both are eucoelomate. That's why the answer is Nematoda Escalmanthes, that is pseudocoelomate. Next, please. Which of the following glands does not secrete saliva? Does not secrete. As we know, in the human, there are three pairs of the salivary glands. As we know, that is submaxillary, parotid, and sublingual. And lacrimal is, you know, that is eye gland. That's why the answer is second. Next, please. Which of the following condition is not responsible for the presence of deoxygenated blood in the arteries of newborn? As we know, the newborn, the infection chances of pneumonia are most common because some fluid is aspirated by the newborn in the gestational period or at the time of the parturition. That's why the new baby can be suffer from pneumonia both easily. Another is atrial septal defect. As we know, the heart, right and left atria are not completely separated because there is fossa ovalis, you know that. That's why the pure and impure blood are mixed. And third one is shunt between pulmonary artery and aorta. As we know, the arch of aorta and the pulmonary artery are interconnected by a duct. That duct is known as ligamentum arteriosus, and that also mixes the pure and impure blood. That's why that is also related for the mixing of the blood. But phenylketonuria is the genetic disorder which is related to the excretory system. That's why the answer will be 4. Hello, I am Rishi Raj Yadav, Senior Zoology Faculty at CLC Seeker. Aaj hum 2019 KVPY solution ka genetics and population genetics and evolution wala part discuss karenge. The question number 111 is, in a population N capital A capital A and N small a are the number of homozygous individual of allele capital A and small a respectively, and N capital A small a is the number of heterozygous individual, which one of the following option is the allele frequency of capital A and A is population with N capital A 90, N capital A small a 40, and N capital A small a 90, N capital A small a 40, and N small a is 70. Then the total number of population size is, (90 + 40 + 70) = 200. Population size is 200. Then we follow the Hardy-Weinberg equilibrium. Capital A plus small a is equal to 1. Capital A small a whole square is equal to 1. Open karenge to capital A plus 2 capital a plus small a is equal to 1. Hame jo value de rakhi hai, n capital A small a ki de rakhi hai 40. Capital A small a 40 hai, to small a ki value kitni aayegi? 20. Capital A ka part bhi hai, small a ka part bhi.
एंड एन स्मॉल ए, स्मॉल ए की फ्रीक्वेंसी दे रखी है, एन स्मॉल ए, स्मॉल ए इज इक्वल टू 70, देन आउट ऑफ 200 टोटल नंबर ऑफ एन स्मॉल ए, स्मॉल ए इज इक्वल टू 20 प्लस 70 डिवाइडेड बाय 200, 90 डिवाइडेड बाय 200 इज इक्वल टू 0.45. अब हमारे पास स्मॉल ए की फ्रीक्वेंसी आ गई 0.45. कैपिटल ए की कैसे निकालेंगे? कैपिटल ए प्लस स्मॉल ए इज इक्वल टू 1, देन कैपिटल ए वैल्यू इज 0.55, देन द करेक्ट आंसर इज फर्स्ट. सेकेंड क्वेश्चन डायरेक्ट लिंकेज से एंड जेनेटिक्स से है. ए प्लांट हेटरोजाइगस फॉर हाइट, हाइट मीन्स कैपिटल टी, हेटरोजाइगस फॉर हाइट मीन्स कैपिटल टी स्मॉल टी, एंड फ्लावर कलर हेटरोजाइगस कंडीशन मीन्स कैपिटल आर स्मॉल आर, आर सेल्फ्ड इट मीन्स कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल आर स्मॉल आर, एंड आउट ऑफ 1600 ऑफ द रिजल्टिंग सीड्स आर प्लांटेड इफ द डिस्टेंस बिटवीन द लोकाई कंट्रोलिंग हाइट एंड फ्लावर कलर इज 1 centimorgan, देन हाउ मैनी ऑफ स्प्रिंग आर एक्सपेक्टेड टू बी सॉर्ट विद द वाइट फ्लावर स्मॉल टी स्मॉल टी स्मॉल आर स्मॉल आर. क्या पूछा गया इसमें? यदि इसमें किसी भी टाइप का कोई लिंकेज पॉसिबल नहीं होता तो इससे जो गैमिट बनते तो हमारे पास रिजल्टेंट गैमिट बनते कैपिटल टी स्मॉल, कैपिटल टी स्मॉल टी. यदि केवल इसी से गैमिट बनाने होते तो हमारे पास बनते कैपिटल टी स्मॉल टी दो गैमिट, लेकिन हमारे पास हेटरोजाइगस कंडीशन है तो हमारे पास डबल गैमिट बनाने पड़ेंगे हमारे को, कैपिटल टी कैपिटल टी कैपिटल आर कैपिटल टी स्मॉल आर स्मॉल टी कैपिटल आर एंड स्मॉल टी स्मॉल आर. किसी भी टाइप का कोई लिंकेज और डिस्टेंस पॉसिबल नहीं होती तो हमारे पास ये रिजल्टेंट गैमिट बनता 25%, ये भी बनता 25%, ये भी बनता 25%, ये भी बनता 25%. ये पेरेंटल, ये भी पेरेंटल, ये रिकॉम्बिनेंट और ये रिकॉम्बिनेंट. रिकॉम्बिनेंट हमेशा डिस्टेंस के बेसिस पर आइडेंटिफाई करते हैं. हमें यहाँ पर डिस्टेंस दे रखी है और डिस्टेंस दे रखी है 1 centimorgan, इट मीन्स 25 and 25, 50% की जगह हमें 1% लेना है. 1% लेंगे तो इट मीन्स दिस वैल्यू इज 0.5, दिस वैल्यू इज 0.5. देन कैपिटल टी कैपिटल आर इज 49.5 एंड दिस वन इज 49. हमें रिजल्टेंट पता करना है कि रिजल्टेंट में स्मॉल टी स्मॉल आर कितना बनेगा. हमारे पास स्मॉल टी स्मॉल आर की वैल्यू आ गई तो स्मॉल टी स्मॉल आर की वैल्यू आ गई तो स्मॉल टी स्मॉल आर को डबल करना पड़ेगा तो हम कह सकते हैं 49.5 × 49.5 रिजल्टेंट 0.245. हमारे पास स्मॉल टी स्मॉल टी स्मॉल आर यदि रिजल्टेंट टोटल 1 बनता तो हमारे पास 0.245 रिजल्टेंट बनते, लेकिन वो कह रहा है कि रिजल्टेंट में कितने बने 1600, तो 1600 में से निकालेंगे तो कितना आएगा इनटू 1600 वैल्यू आएगी 392 और अप्रोक्स वैल्यू 392 क्या है 400. एक मेथड तो इसका ही है, जिस तरीके लॉन्ग मेथड के अकॉर्डिंग अगर क्वेश्चन को सॉल्व करें तो रिजल्टेंट 392 आएगा और ये अप्रोक्स वैल्यू है 400. दूसरा मेथड जो इसी की शॉर्ट ट्रिक मेथड है, हमारे पास दो करेक्टर दे रखे हैं, एक करेक्टर है प्लांट हाइट और दूसरा करेक्टर है फ्लावर कलर. दोनों के बीच में डिस्टेंस बहुत कम है, इट मीन्स मैं कह सकता हूं दोनों के दोनों करेक्टर, एक करेक्टर ये जिसे हम बोल रहे हैं हाइट एंड सेकेंड करेक्टर इज फ्लावर कलर. दोनों 1 centimorgan डिस्टेंस पर है, इट मीन्स दे आर शोन द क्लोज प्रोक्सिमिटी, दोनों बहुत पास पास में. जरा ये मान के चले कि ये 1% डिस्टेंस है,
इस 1% को भी और कम कर देता तो ये वैल्यू जीरो हो जाती। इट मीन्स दोनों के दोनों करेक्टर एक ही बन जाते, तो उनको सेपरेट करना बहुत डिफिकल्ट होता। अब हम ये मान के चल रहे हैं कि अप्रोक्स 1% है, तो 99% पार्ट पेरेंटल बनेगा, 1% पार्ट रिकॉम्बिनेंट बनेगा। इट मीन्स नियर अबाउट मैं ये कह सकता हूं कि दो करेक्टर दोनों पास पास में है, तो इसको एक को सेपरेट करेंगे तो दूसरा भी अपने आप सेपरेट हो जाएगा। एक को कहीं लेके जाएंगे तो दूसरे को भी लेके जाना पड़ेगा। इट मीन्स दोनों के बीच में नियर अबाउट 100% लिंकेज है। और इनमें पता है आपको, रिकॉम्बिनेंट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस, इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लिंकेज। किसी भी टाइप की कोई लिंकेज नहीं होता, इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट होता तो फ्लावर कलर एंड हाइट की जीन दो अलग अलग क्रोमोजोम पर होती, लेकिन दोनों एक ही क्रोमोजोम पर है। इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट में डाई हाइब्रिड क्रॉस का रिजल्टेंट आता है 9:3:3:1, जिसमें बोथ रिसेसिव करेक्टर की वैल्यू आती 1। लेकिन दोनों अलग अलग क्रोमोजोम पर ना होकर एक ही क्रोमोजोम पर है तो दोनों करेक्टर को एक पर रख दिया। इट मीन्स डाई हाइब्रिड कंप्लीट लिंकेज के केस में एक मोनो हाइब्रिड क्रॉस की तरह बिहेव करेगा, तो ये डाई हाइब्रिड का रेशियो 3:1 आएगा। दिस वैल्यू इज डोमिनेंट वैल्यू, दिस वैल्यू इज रिसेसिव वैल्यू। हमें रिजल्टेंट में 3:1 की ये फॉर्म में डोमिनेंट मिलेगा, ये फॉर्म में रिसेसिव मिलेगा। हमें रिसेसिव नंबर पूछा आउट ऑफ 1600, तो रिसेसिव नंबर small t small r 1 out of 4 1600 में से निकालना है, 1600 डायरेक्ट आएगा 4, देन द करेक्ट आंसर इज। इट मींस डिस्टेंस के बेसिस पर हमने ये मेजर कर लिया कि जितनी कम डिस्टेंस होगी उनके बीच में लिंकेज ज्यादा होगी, लिंकेज जितनी ज्यादा होगी 100% लिंकेज करेगा, तो दो अलग अलग करेक्टर एक ही पॉइंट पर लोकेटेड होंगे। Then the correct answer is 400. The bill size is a bird species of seed crackers from the West Africa, shows a bimodal distribution. Their most abundant food sources are two types of the marsh plant that produce hard and soft seeds, consumed preferentially by the large and the small billed bird respectively. The bimodal distribution of bill size is a likely consequence of this question from the selection part means evolution part, and there are three types of selection are there. First one is natural selection, second one is directional selection, and third one is disruptive selection. First one is natural stabilizing, second one is directional, third one is disruptive. तीनों का graphical representation देखें, first का graphical representation आता है कुछ इस तरीके से कि दोनों terminal end, दोनों terminal end पर number सबसे कम होगा और intermediate का number maximum होगा। second है, सेकेंड में कोई एक डायरेक्शन में ग्रोथ पॉसिबल होगी, इस डायरेक्शन में आइदर दिस डायरेक्शन और दिस डायरेक्शन, यहां पर भी मोनोमोडल डिस्ट्रीब्यूशन है, सिंगल पीक है, यहां पर भी मोनोमोडल डिस्ट्रीब्यूशन है, आइदर दिस वन दिस साइड और दिस साइड। बट क्वेश्चन में बोला गया है लार्ज एंड स्मॉल बिल साइज रेस्पेक्टिवली द बाई मॉडल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द बिल साइज, एंड थर्ड वन इज द डिसरप्टिव सिलेक्शन। इसमें किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन होगा, मीडियम साइज के पॉपुलेशन को ग्रो नहीं करवाएंगे, और इस तरीके से ये ग्राफ इस तरीके से आएगा। एक डिस्ट्रीब्यूशन ये हो गया, एक डिस्ट्रीब्यूशन ये हो गया, यहां पर सिंगल पीक है, यहां पर दिखने में दो है लेकिन एक ही डायरेक्शन सिलेक्शन होगा, आइदर दिस साइड और दिस साइड, लेकिन यहां पर बाई मॉडल डिस्ट्रीब्यूशन है, और बाई मॉडल में ये लार्ज और ये स्मॉल, बीच वालों का नंबर क्या हो गया, डिक्रीज।
It means bimodal distribution is likely consequences of the disruptive selection. Then the correct answer is. Thank you so much.